हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे हमारे में साबुन का जो है मैंने से एक साबुन लगाई थी, उसके बाद कुछ बढ़ता ही जा रहा है। दोस्तों आज एक हमारे साथ हादसा हो गया है कि हम लोग जब रात में लेटे नहीं गए तो उसके बाद मैंने एसी को ऑन किया। उसके बाद तो एसी जो है रात भर चलता रहा। सुबह उठा तो देखा सर दर्द कर रहा है। मच्छरों ने देखो कैसी हालत बना दी मुझे। सब रेड रेड हो गया यहाँ से यहाँ तक। दोस्तों एसी रात भर रहा ऑन, जिसकी वजह से होगी दिक्कत। तभी देखते हैं क्या कर रही हूँ। अभी नेहा खाना बना रही है। तुम्हारी सर्दी तो नहीं? नहीं तो हमारी सर्दी है। अच्छी बात है। हेलो दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग हमने छत पे लगाए हैं थोड़े से पेड़। ये शायद धनिया का पेड़ है कि मम्मी ने लगाया था। और यहाँ पे मैंने एक लगाया है, ये है बैंगन का पेड़। और ये है फूल का पेड़ जो कि मम्मी ने लगाया था। वह काफ़ी साल हो गए हैं तब से यहाँ पे लगा हुआ है। और ये है मेरा 300 वाट का पैनल जिससे हम बनाते हैं बिजली। जबरदस्त पेड़ है इसके फूल। ये पेड़ बहुत बड़ा है क्योंकि, और ये रहे फूल। ये फूल मम्मी ने लगाए थे दोस्तों। मम्मी ने छत पे देख सकते हैं आप लोग गेहूं की जो बाली है, यहाँ पे गेहूं भी शायद बो दिया था हमने। और ये है फूल के पेड़ जो कि छोटे मोटे पेड़ हैं। दोस्तों ये है मेरा गांव। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे मेरे यहाँ, चलो फ़ोन उसको देना। कभी लाइट ज़्यादा लग रही है इस तरफ। लाइट गई चली। जरा फ़ोन देना था उसको, फ़ोन नहीं दे पाए। जो वाला पेड़ छत पे गया, ये वाला पेड़ पूरा मम्मी ने लगा जानते कितने साल, 5-6 ज़्यादा हो गए, 10 साल पेड़ है, 10 साल के आसपास ये पेड़ ना मम्मी बताती नहीं। ये पेड़ मतलब जिंदा रही हरदम। बहुत बढ़िया पेड़ है। लेकिन यहाँ का बना वाला नीचे पर, अब यहाँ पे टाइल्स लग जाएगी जब नीचे, ठीक तो इसका मतलब तब तक कटवा दिया जी, मतलब कि पानी डालने के लिए। अच्छा या तो फिर वो बनवाते हो। क्या ऊंचा करके नहीं बनाते हैं तो अब भी नीचे बनेगा ना, तब उसके बाद बनेगा। अभी कितना टाइम लगेगा? अभी बस 5 मिनट। 5 मिनट खाना बना दो। जादू है जादू। ऐसा जादू तुम्हारा है, 5 मिनट में खाना बनाने के जादू। जादू है। वाह
तेरे जादू को तो क्या कहना फिर, जादू है। तो दोस्तों अभी सुबह नहा के तैयार हुए, बालों में तेल भी नहीं लगाया मैंने। ये बहुत दिक्कत कर रहा है मेरे, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है इसकी वजह से। दोस्तों मैं अभी पूरा हो गया हूँ रेडी, क्योंकि आज रात भर एसी चला ना, उसके बाद सर्दी हो गई बहुत ज़्यादा। इसने मतलब कि ज़्यादा प्रॉब्लम कर दिया आज, इसकी वजह से मुझे प्रॉब्लम हो रही है। तो दोस्तों आज कुछ और दिखाता हूँ मैं आपको। दोस्तों ये खड़ी है मेरी गाड़ी, जो कि मैं अभी इसको सही तरीके से यहाँ पे लगा नहीं पाया हूँ, आगे करके लगाना है। और ये है मेरे बाहर का नज़ारा घर के, क्योंकि अभी धूप होने की वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है, कैमरे में सही से रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। और ये रहा मेरा रूम, यह है गेस्ट रूम, जो कि अभी कबाड़ रूम बनना पड़ा है। यहाँ पे लगी है टीवी, और यहाँ पे मैंने भी कपड़े करे थे प्रेस। और ये है मेरा, जाँच में आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये है आंगन, और ये है मेरा किचन, इसमें अभी खाना बना रही है। और ये रहा मेरा कमरा, जो कि इसमें अभी पंखे की जगह ना एक छोटा सा गुब्बारा लगा दिए। और ये रहा मेरा छोटा सा पंखा, और ये रहा एसी लगा हुआ। तो दोस्तों तब तक के लिए बाय बाय। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको मिल सके। तब तक के लिए बाय बाय।